विश्वनाथ को सुमिर मन, धर गणेश का ध्यान। भैरव चालीसा रचूं, कृपा करहु भगवान। बटुकनाथ भैरव भजूं, श्री काली के लाल। छीतरमल पर कर कृपा, काशी के कुतवाल। जय श्री काली के लाला, रहो दास पर सदा दयाला। भैरव भीषण भीम कपाली, क्रोधवंत लोचन में लाली। कर त्रिशूल है कठिन कराला, गल में प्रभु मुंडन की माला। कृष्ण रूप तन वर्ण विशाला, पीकर मद रहता मतवाला। रुद्र बटुक भक्तन के संगी, प्रेतनाथ भूतेश भुजंगी। त्रैलतेश है नाम तुम्हारा, चक्र तुंड अमरेश पियारा। शेखर चंद्र कपाल विराजे, स्वान सवारी पे प्रभु गाजे। शिव नकुलेश चंड हो स्वामी, बैजनाथ प्रभु नमो नमामि। अश्वनाथ क्रोधेश बखाने, भैरों काल जगत ने जाने। गायत्री कह निमिष दिगंबर, जगन्नाथ उन्नत आडंबर। क्षेत्रपाल दस पान कहाए, मंजुल उमानंद कहलाए। चक्रनाथ भक्तन हितकारी, कहे त्रयंबक सब नर नारी। संहारक सुनंद तव नामा, करहु भक्त के पूरन कामा। नाथ पिशाचन के हो प्यारे, संकट में टहु सकल हमारे। कृत्यायु सुंदर आनंदा, भक्त जनन के काटहु फंदा। कारण लंब आप भय भंजन, नमो नाथ जय जन मन रंजन। हो तुम देव त्रिलोचन नाथा, भक्त चरण में नावत माथा। त्वम अस्तांग रुद्र के लाला, महाकाल कालों के काला। आप विमोचन अरिदल नासा, हाल चंद्रमा करहि प्रकाशा। श्वेत काल अरुलाल शरीरा, मस्तक मुकुट शीस पर चीरा। काली के लाला बलधारी, कहाँ तक शोभा कहूँ तुम्हारी। शंकर के अवतार कृपाला, रहो चकाचक पी मद प्याला। शंकर के अवतार कृपाला, बटुकनाथ चेटक दिखलाओ। रवि के दिन जन भोग लगावे, धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे। दर्शन करके भक्त सिहावे, दारूड़ा की धार पिलावे। मठ में सुंदर लटकत झावा, सिद्ध कार्य कर भैरो बाबा। नाथ आपका यश नहीं थोड़ा, कर में सुभग सुशोभित कोड़ा। कटि घूंघरा सुरीले बाजत, कंचनमय सिंहासन राजत। नर नारी सब तुमको ध्यावहीं, मन वांछित इच्छा फल पावहीं। हो पाहे आपके पुजारी, करे आरती सेवा भारी। भैरव भात आपका गाऊं, बार बार पद शीश नवाऊं। आप ही वारे छी जन धाये, एलादी ने रुदन मचाए। पहन त्यागी भाई कह जावे, तो बिन को मोहि भात पिन्हावे। रोए बटुकनाथ करुणा कर, गए ही वारे मैं तुम जाकर। कृत भई एलादी बाला, अब हर का सिंहासन हाला। समय व्याह का जिस दिन आया, प्रभु ने तुमको तुरंत पठाया। विष्णु कहीं मत विलंब लगाओ, 3 दिवस को भैरव जाओ। दल पठान संग लेकर धाया, एलादी को भात पिन्हाया। पूरन आस बहन की कीनी, सुर्ख चुंदरी सिर धर दीनी। भात भेरा लौटे गुण ग्रामी, नमो नमामि अंतर्यामी। जय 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 भैरव बटुक, स्वामी संकट टार। कृपा दास पर कीजिए, शंकर के अवतार। जो यह चालीसा पढ़े, प्रेम सहित 7 बार।
उस घर सर्वानंद हो, वैभव बढ़े अपार।